हाय दोस्तों, गुड इवनिंग एंड वेलकम टू माय चैनल 100% पावरफुल सोल्यूशन। तो दोस्तों, मैंने ऑनलाइन पे स्नैपडील से अभी एक मोटो सी का मोबाइल ख़रीदा है, जिसको मैं अभी अनबॉक्स करने वाला हूं। और देखिए आप कि इसके अंदर क्या क्या होता है। दोस्तों ज़रा आपको अनबॉक्स करके दिखाता हूं, ज़रा देखिए। ये देखिए, हम लोगों का सबसे प्यारा जो असली चीज़ है, ये देखिए दोस्तों, मोटो सी। इसका सेल्फी दे सकते हैं, कैमरा भी दे सकते हैं। दोस्तों फ्रंट स्टाइल देखिए ज़रा, देख सकते हैं दोस्तों। 12.7 सेंटीमीटर स्क्रीन है, क्वाड कोर प्रोसेसर है, एंड्रॉयड 7.0 है, 5 MP प्लस 2 MP कैमरा है दोस्तों, 2350 एम्पियर बैटरी है दोस्तों, और 4G कनेक्टिविटी है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे। छोड़िए, इसको छोड़ देते हैं और इसके बाद यहाँ पे क्या क्या आता है ज़रा देखते हैं दोस्तों। ये देखिए यहाँ पे ये देखिए निकला USB कॉर्ड, डाटा केबल और चार्जर अलग सी है दोस्तों। आप देख सकते हैं, चार्जर अलग सी है। और इस पे हेडफोन है दोस्तों। आप देख सकते हैं यहाँ पे हेडफोन है, और इस पे यूज़र मैनुअल और वारंटी कार्ड है दोस्तों। और सबसे बढ़िया चीज़, जिसको बगैर हमारा मोबाइल नहीं चलते हैं, बैटरी दोस्तों। इसका 6 ईयर वारंटी विथ 1 ईयर मैन्युफैक्चरिंग वारंटी मोबाइल का अंदर है दोस्तों। ऐसे ही आता है ये मोबाइल, बहुत ही अमेजिंग है, देख सकते हैं आप। लो लाइट अमेजिंग फोटोग्राफिंग सिस्टम है दोस्तों इसमें। आप देख सकते हैं ज़रा इसमें, इसको ज़रा देखिए दोस्तों। स्पीकर स्टाइल देखिए, ऐसे ही आता है दोस्तों। तो वेलकम, धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए। तो चलिए मिलते हैं अगली ही ऐसे ही एक अमेजिंग वीडियो के साथ। बाय बाय दोस्तों, सब्सक्राइब करना भूलना मत दोस्तों, लाइक भी कीजिए। आज के लिए इतना ही दोस्तों, चलिए मिलते हैं ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ। बाय बाय।